हेलो एवरीवन, मेरा नाम है श्रुति और मैं आज आपको एक सल्यूशन देने वाली हूँ। बहुत सारे लोगों के इंस्टाग्राम में रील्स में आवाज़ कम आता है, लेकिन आप जब यूट्यूब और नॉर्मल कोई म्यूज़िक या MP3 सॉन्ग सुनते हो तब आपको आवाज़ बिल्कुल हाई आता है और बराबर आता है। मैं आपको एक लाइव एग्जांपल दिखाती हूँ। जैसे ये मेरा इंस्टाग्राम है और आप देखो, बुधवार को और ये शुक्रवार एकदम को फास्ट आप बाल है, कटवा स्टिल इसका आवाज़ लेकिन बहुत अन्य कम दिनों है। में कटवाने बट से आपके सिमिलरली अगर मैं यूट्यूब पे जाऊँ तो आप अरे मैं तो रील्स ही देखने लग गई सॉरी। तो आप देख पा रहे होगे कि जब मैं यूट्यूब पे देखती हूँ इसके शॉर्ट्स तो इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा आता है, लेकिन जब मैं इंस्टाग्राम पे जाती हूँ तो आवाज़ बहुत कम है। तो मैं आपको इसका लाइव सल्यूशन दूंगी, स्पेशली फॉर रियलमी कस्टमर्स, क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियो देखे और जबकि बहुत सारे वीडियोस में बहुत सारा सल्यूशन दिया हुआ, लेकिन मेरे रियलमी फ़ोन में ना बहुत ही अलग सल्यूशन वर्क किया जो मैं आप लोग को दिखाऊंगी। मे भी बाकी फ़ोन में भी वर्क करे, मेरे पास तो यही है तो मैं इसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग पे जाना है। राम, ये क्या हो गया, सॉरी। आपको यहाँ से सेटिंग पे जाना है एंड इसके बाद आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम, ये वाला ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम। इस पे जाके आपको इसको कर देनी है ऑफ़। जैसे ही आप इसको ऑफ़ करोगे आप देख सकते हो, अभी मैं जाऊंगी वापस इंस्टाग्राम पे। अभी आप देखो, ऋषियों ने जो मर्यादा बना रखी है, अगर हम उससे चलेंगे तो हमें हर मील से पहले सैलेड खाना चाहिए। 23 जुलाई 2025 तो आप देख पा रहे होंगे कि अभी इसमें भी आवाज़ काफ़ी तेज़ हो गया है। अगर मैं यूट्यूब पे जाती हूँ तो ऐसा नहीं है कि इस पर आवाज़ कम हो जाएगा, इस पर अभी भी आवाज़ तेज़ ही है। I love gifting things at last. तो अभी आपने भी देख लिया कि ये किस तरीके से वर्क करता है। आपको इंस्टाग्राम पे जाना है, बहुत कम आवाज़ था, लेकिन जैसे ही आप सेटिंग में जाके ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम को ऑफ़ करते हो ना, ये ऑटोमेटिकली सब आवाज़ काफ़ी तेज़ कर देता है। मैंने ये किया और ये वर्क करता है। आई होप ये आप लोग को हेल्पफुल लगा होगा और आप लोग भी इसको ट्राई करो और थैंक मी लेटर, बिकॉज आई नो ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोग फेस कर रहे हैं। तो आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। थैंक यू सो मच, बाय बाय।